हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी एक हेयर कंडीशनर के बारे में। तो आप सोच रहे होंगे कि मैंने पहले पेंटेन का कंडीशनर का रिव्यू दे दिया है, तो अब क्या है। तो एक्चुअली वो कंडीशनर मेरा ख़त्म हो गया था। मैंने आपको उसी टाइम बताया था कि मेरा फिनिश होने वाला है। तो उसके बाद मैं जो लेके आई थी गाइस, वो है ये बहुत प्यारा सा, वो है ये एसोर का हेयर कंडीशनर, जो कि बहुत अच्छा है। ये वाइट वाटर लिली एक्सट्रैक्ट है इसके अंदर। और पता है, ये एकदम सॉफ्ट बनाता है, मैनेजेबल बनाता है, और टैंगल फ्री बनाता है बालों को। बहुत अच्छा ही, मैं उसको 3 से 4 बार यूज कर चुकी हूँ। और मैं यूज करने के बाद ही आपको कोई चीज़ें बताती हूँ ताकि आपको पता चले। इसकी प्राइस जो है गाइस वह है 245। मतलब ठीक है, इतना प्राइस ठीक है, जैसे वर्क करता है उस हिसाब से। और ये इसकी एक्सपायरी डेट है 21 में, मतलब ये 18 में बना हुआ है। और चलिए मैं आपको बता देती हूँ कि इसको कैसे यूज करना है। तो इसको क्या करना है कि हम अपने बालों को पहले शैम्पू कर लेंगे, उसके बाद इसको वॉश कर लेंगे, ठीक है। तो उसके बाद आपको ये लगाना है अपने बालों में। देखिए इस तरह से ओपन होता है ये। तो ये इस तरह से ओपन होता है, ये मैं आपको दिखा देती हूँ। तो हमें शैम्पू करने के बाद इसका हल्का ही अमाउंट लेना है, और जो बालों की जो आपकी लेंथ है उसके ऊपर इसको लगाना है। और पानी पूरा निचोड़ लेना है, बालों में पानी नहीं रहना चाहिए, वरना ये ना सब वेस्ट हो जाएगा। और कुछ मिनट तक अपने बालों को मसाज करते रहिए, उसको अपने हाथों से। और धीरे धीरे खींचना नहीं है, गीले बाल वैसे ही टूट जाते हैं, कमज़ोर रहते हैं। तो और मसाज ही देनी है, और कुछ मिनट बाद आपको धो लेना है। और पता है, ये क्लेम करता है कि है ना, फ्रीजी जो हेयर होते हैं उनको ठीक बनाएगा, लॉन्ग लास्टिंग शाइन लाएगा आपके बालों में, नरिश करेगा आपके बालों को, स्मूथ बनाएगा, बहुत सारी चीज़ें कहता है ये। और इस सच में ये ऐसा करता है, ये मैंने देखा है ये। और पहली वॉश से आपको पता चल जाएगा, पहली बार लगाने से ही। और पता है, ये आप लगाएंगे ना, तो एक राज की बात बताते हैं, आपका हेयर स्पा की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। लेकिन हेयर स्पा ठीक रहता है, लेकिन ये बहुत क्रीमी है एकदम, बाल आपके मैनेजेबल हो जाएंगे। आप बिल्कुल जैसे रखेंगे वैसे आप इसको मैनेज करेंगे। तो आई होप कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। और ये जो कंडीशनर है ना, इसको प्लीज़ लगा के देखिए, ये बहुत अच्छा है ये। तो थैंक यू।